Watch out! Watch out! Watch out! Marked a vehicle. Watch out! Vehicle is smoking! Watch out! Our vehicle is smoking! Help! Help! Watch out! Don't give up. Your teammates can still recall you. Thank you. Please recall me. Got it. तू भेजा या मैं मारू बंदा ने तू जा रिकॉल पे मैं मारू है बंदा अबे गधे गधा मर गया मैं सो रहा हूँ नहीं लास्ट गेम में I'm recalling a teammate. निकल ये देखो ये देखो ये देखो रिकॉल भी नहीं करने दिया जिंदा हो जाते तुम तो ये मार के से रहा देखो इसमें बैठ के ये देखो देखो तो ये भाई इस ये ही पूछ सकता है वन
हाँ ओए हेलो रेवेंजर चेतन हाँ ले आप भाई यार गेमिंग पे पॉपुलैरिटी 2000 गेमिंग पे तो नहीं होगी। भेज दे यार, कुछ फ्री वाली बीपी वाली भेज देगा। देख मैं लेवल लिया है भाई साहब, कितना पीछे रह गया था, इस्तेसी कर दी इसकी सारी। देख 38,000 तेरी 38,000 होगी। ओए राकेश को दीजो पॉपुलैरिटी दे दे आपको। अरे भेज दिया अभी। भेज दो। बाइक वगैरह हो तो भेज दे भाई। बाइक बाइक पुण्या पे अच्छा जीत जाए वो और ले। और तू देख लीजिए अगर हार वाला गया देती जो, और है ना तेरे पास बाइक वगैरह पड़ी है ना वो 2-3 रेवेंजर वाली आईडी में। दो तीन खाए रेवेंजर के। रेवेंजर को टाइम आउट होगा और हम बाइक है ही नहीं है। टाइम आउट होगा। यासु में 300 बढ़ा दूंगा यासु। बढ़ा दी जो ते बड़े होते का ना। हाँ मैं जा रहा हूँ ऑफलाइन, मेरा टाइम हो गया पूरा। ओके सुबह जगना। ठीक है भाई। तुम्हारे गेम फ्रेंड कितने हैं? जैसे लेफ्ट में फ्रेंड्स लिख रहे होंगे, फ्रेंड्स कितने हैं टोटल? 11 फ्रेंड है। ऑनलाइन कितने हैं? ऑनलाइन तो एक बता रहा होगा, एक या दो? 4 ऑनलाइन है। अच्छा तुम्हारी जैसे लेवल ज्यादा हो जाएगी ना तो तुम भी पॉपुलैरिटी दे सकते हो। अभी तो तुम्हारी 13 है, 25 करनी पड़ती है। अपनी प्रोफाइल में 13 लिख रहा है, देखो तुम ना। वो तो अपने आप ना खेलने से बढ़ जाती है अपने आप। अरे मेरा तो ये दूसरी आईडी है मेरी, ये इसका देखो, इसका RKM का, इसका अच्छा लेवल है। इसके पास भी गन भी देखो, ग्लेशियर है, अपग्रेड गन। एक TDM खेलते हैं, देखो गन चमकाएगा ये। This is a simulation game set in a virtual world आगे 80 and लेवल does है। not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. आगे देखो 80 लेवल है। Team match. Let's go. Let's go. अरे शॉर्ट गन लेके आ रहा है बंदा ना। एक नंबर है ना, जब तक तो कोई दिक्कत नहीं है। ये कर रहा है कोई शॉट करने वाला।
तेरा नाम खड़े खेलने पर In the lead. In the lead. Cover me! अरे भाई क्या करो, मारते भी नहीं रहे तो भाई आगे तो मत जाओ। Watch out. Watch. Reloading! नसरीन, नसरीन, Blue team is unstoppable. Doesn't have a lot of time left. भाई क्या करो भाई, मार तो भाई नुबड़े लो। भाई खेलने में क्या बात है? गेमर लोग को तो मार दिया भाई, ये मोड़ के नहीं। गजब खेले तुम भाई 25 मारे ये बॉट जैसे खेल रहे हो भाई तुम लोग। मोटी हैं हम लोग राकेश बोर्ड से खेले भाई मेरा बंदा ऐसे कह रहा था बोर्ड जैसे खेले तुम तो
हाँ बोल राकेश बोल। हेलो हेलो फॉक्स, सुनो, ये राइट में क्लिक करो, क्लेन है ना क्लेन, उस पे क्लिक करो, तीर के निशान पे क्लिक करके क्लेन पे। उसके बाद इंफॉर्मेशन लिखा होगा चौथे नंबर पे, उस पे लीव क्लेन है ना, उस पे करो क्लिक। हाँ उससे लीव कर दो। अब हमें तुम्हें इनविटेशन भेज रहे हैं, हमारे क्लेन में ज्वाइन हो जाओगी इससे, हमारा क्लेन अच्छा है। इनवाइट भेज दे इसको राकेश। सुनो सुनो, ये हमारी प्रोफाइल पे क्लिक करो, हमारे प्लेयर प्रोफाइल पे क्लिक करो। कर दिया? उसके बाद लेफ्ट साइड में विक्टर ऑफिशियल लिख रहा होगा लेफ्ट साइड में, तीसरे नंबर, उस पे क्लिक करो, रिक्वेस्ट डाल दो। क्या लिखा आ रहा है? हाँ रिक्वेस्ट डाल दी तुम, कुछ लिखा आ रहा होगा, अगर नहीं डाले होगी तो फिर से डालो, फिर से डालो, कुछ लिखा होगा उसको बताना क्या लिखा आ रहा है। प्रोफाइल विक्टर ऑफिशियल, अच्छा लेवल नोट, तो मैं इनवाइट करता हूँ, मैं इनवाइट इनवाइट फ्रेंड है नोट क्लेम रिक्वायरमेंट। अच्छा तुम्हारा रिक्वायरमेंट कम है अभी, ओए लेवल कम करो आके, कम कर, वो लेवल 5 ले लो। हो गया? अभी नहीं हुआ, अभी नहीं हुआ, अभी नहीं हुआ। अपना रिक्वायरमेंट देखो कितना है अपना। राकेश इसमें ऐसा ही लिखा आ रहा है कि नॉट रिक्वायरमेंट योर फ्रेंड। अरे ज्वाइन करो यार, सेटिंग चेंज कर दी मैंने, लेवल कम कर दी, टायर भी कम कर दिया, रिक्वेस्ट डलवा अंदर। हाँ हाँ भेज दिया, भेज दिया, मैंने इनवाइट भेजा है, तो मैं एक्सेप्ट करो। क्लैन में जाओ फिर से, मतलब तीर के निशान पे क्लिक करो राइट में, क्लैन, क्लैन पे इनविटेशन आ रही होगी तुम्हें इंफॉर्मेशन के अंदर। नहीं मैंने अभी तुम्हें इनवाइट कर दिया। आ गया, हो गया हो गया हो गया। अब कोई नहीं, अब आ गए तुम क्लैन में, यहाँ जो भी है उनको कलेक्ट कर सकते हो। ओके ओके, तुम क्लैन ज्वाइन कर ली, बढ़िया वाली। अब टायर बढ़ा दे राकेश, ये तो जा रहा है, इसको नींद आ रही है। क्या? ओके ओके।
This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, Game set in and a play virtual world responsibly. and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Team match. Let's go. First time! सबको मौला दिखा रही है मरने के लिए। मारा मारा बंदे उस साइड है, दूसरी साइड इधर लग रहा है एरिया इधर। हर कोई मार रहा है तुमको तो। तूने मारा, दो को मारा लेकिन तेरा किल नहीं आया क्योंकि तुमने पूरा नहीं मारा। मार लिया, बहुत बढ़िया। ओ भाई Team is about to win. Spree for the blue team! तुमने 3 मारा, अपनी टीम हार गई। मैंने 14 मारे पर अपनी टीम हार गई। हारेगी सामने वाले
मूवी वगैरह नहीं देखती हो तुम? कुछ और वगैरह टाइम पास के लिए? क्या चीज? बिग बॉस के शौकीन हो? वहां पे जो भी जाता है सब मतलब एक दूसरे से दुश्मनी करके निकलते हैं बाद में। संतुष्ट नहीं होते एक दूसरे से। बस जो जीतता है वही सुख पाता है बिग बॉस में। बाकी तो गाली दे के निकलता है। बिग बॉस का मैं सीजन 13 कौन सा था, वो सीजन 13 था क्या, या सीजन 2 था? कोई सीजन इतना बढ़िया आया था, वही जचा था मेरे को, बहुत गजब। वो फिर मर गया था बाद में वो लड़का, विकास नाम था उसका। वो पसंद आया था मुझे। अकेला बंदा ऐसा था जो पूरे टीम को हरा देता था जीतने में। बिग बॉस, बिग बॉस देखते हो तुम? बिग बॉस यहाँ तो सब कुछ देख रखा है मैंने। बिग बॉस भी पहले देखता था, अब तो नहीं, अब तो कभी कभी कोई आ जाता है ट्रेंडिंग में तो देख लेता हूँ थोड़ा बहुत। हाँ। क्या चीज? हेलो, आवाज कम आ रही है, मैं आवाज। अच्छा, सो रही हो या फिर पानी वानी पी रही हो? ब्रेक लेकर खेलोगी या सोगी? फिर सोगी कब? इतना लंबा तो आज ही जगी होगी, शायद कुछ और करती होगी, इतना लंबा गेम थोड़ी खेलती होगी। तुम्हारा रियल नेम क्या था तुम्हारा? सुना ही नहीं है, टाइप करके लिख दो। टाइप करना देखो, देख किधर से करते हो तुम टाइप। हाँ हाँ, थोड़ा बहुत सुनाई दे रहा है। रियल नेम नहीं बता रही, ये बोल रही? वाई? क्यों? अच्छा, कोई सुन, ईयरफोन, ईयरफोन नहीं लग रहा क्या तुमने ईयरफोन? बात कर रही